हेलो फ्रेंड्स, वाईफाई क्लास में आपका स्वागत है। इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जिस प्रकार आप देख रहे हो कि मैं लेके आया हूँ आपके लिए रिजल्ट ऑफ ACIO सेकेंड एग्ज़ाम। ठीक है फ्रेंड, तो ट्रायल 1 का था इसका एग्ज़ाम। ये हुआ था 15/10 को। ठीक है फ्रेंड्स, और ये रिजल्ट आया है। ठीक है, अपने रोल नंबर इसमें देख लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, और ये स्टार वाले एक्स सर्विस मैन के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, ये स्टार वाले। इसका जो सेकंड एग्ज़ाम होगा वो होगा 25/2 को। ठीक है फ्रेंड्स, 25/2 को होगा, संडे को। इसकी एडमिट कार्ड आपके लिए सेंड हो जाएगा ईमेल एड्रेस पर आपके। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये अपना रोल नंबर इसमें देख लीजिए, सर्च मार लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, इसका लिंक मैं दे दूँगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए PDF को, फिर वहाँ से आप देख लेना। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये देख लो आप, सेंटर ऑफ ट्रायल सेकंड का जो एग्ज़ाम होगा ये फर्स्ट का। ठीक है फ्रेंड्स, बेंगलुरु में। ठीक है, ऐसे इस वजह सब यहाँ होंगे। ठीक है, ये देखो यहाँ पे स्टार वाले एक्स सर्विस मैन कोटा के लिए। ठीक है, इसमें जो स्टार लगाए हुए हैं ना सब ये एक्स सर्विस कोटा की है। ठीक है फ्रेंड्स, तो थैंक यू फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, बाय, जय हिंद।